हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको कफ वर्ड का हिंदी मीनिंग बताएंगे। कफ एक इंग्लिश वर्ड है और इसका हिंदी मीनिंग है खांसी या खांसी होना। हम इसे आपको एक सेंटेंस या एक एग्जाम्पल से समझाएंगे। तो इसका एक सेंटेंस या एग्जाम्पल है, आई हैव अ कफ। इसका हिंदी मीनिंग है मुझे खांसी है। इसी के साथ आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।